हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मेगाज हेल्थ एंड ब्यूटी कॉर्नर। आज मैं खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आई हूँ। बहुत ही आसान तरीके से कैसे आप अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। अदरक आप सभी की रसोई में मौजूद होता है दोस्तों, और अदरक खांसी को ठीक करने का रामबाण इलाज है। अगर आप अदरक का यूज़ करेंगे तो आपकी खांसी एक दिन में ही ठीक हो जाएगी, लेकिन आपको ध्यान रखना है कुछ बातों का और कैसे इसको लेना है उस चीज़ का। तो आज इस वीडियो में हम उसके बारे में ही बात करेंगे कि कैसे आपको अदरक का सेवन करना है। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबाना भी ना भूलें, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का अपडेट भी मिलता रहे। चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है अदरक। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो गले में होने वाली खराश, बलगम को ठीक करने में बहुत ही उपयोगी है। अगर आपको कफ की समस्या हो गई है, सर्दी में आमतौर पर खांसी और कफ हो जाता, तो उसके लिए अदरक बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सबसे पहले यहाँ पर मैंने 1 इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस कर लिया है। हमें अदरक का रस निकाल कर तैयार करना है, तो मैं यहाँ पर एक और बाउल लूँगी और उसको अदरक को चलनी में हम छान लेंगे, जिससे कि जो इसमें मौजूद रस है वो हम निकाल पाएँ आसानी से। तो इसको हम चलनी में डाल लेंगे और एक स्पून की मदद से हम इसमें से रस निकाल लेंगे। 1 इंच अदरक के टुकड़े में करीबन आपका 1 से 1.5 चम्मच रस निकल कर तैयार हो जाता है। देखिए, आप इसको अच्छे से दबाकर निकाल लें तो 1 से 1.5 चम्मच अदरक का रस निकल जाता है। देखिए दोस्तों, मैंने रस निकाल लिया है। आपको अब इसे कैसे लेना है, आप इसको बड़े बच्चे सभी लोगों को दे सकते हैं। ये सभी के लिए बहुत कारगर है। आप देख सकते हैं इसमें करीबन 2 चम्मच के करीब रस निकलकर तैयार हो गया है। मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ दोस्तों, अगर आप इसका सेवन करेंगे तो पुरानी से पुरानी खांसी और सर्दी में होने वाले बलगम की समस्या से आपको निजात मिल जाएगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे हनी। अदरक का जो टेस्ट होता है दोस्तों बहुत तीखा होता है, तो बच्चे क्या बड़े भी इसको लेने से थोड़ा सा कतराते हैं। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 1 स्पून के करीब हनी। हनी के साथ अदरक को लेने से जो आपको खांसी में असर होगा आप बिलीव भी नहीं कर सकते। अच्छे से अदरक को हनी में मिक्स कर लें और उसके बाद आपको लेना कितना है इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। देखिए दोस्तों, हनी को मैंने इसमें मिक्स कर लिया है। अगर आप किसी बच्चे को आप इसको देंगे तो आप इसकी आधा चम्मच दिन में 2 बार दें, और अगर कोई बड़ा बुजुर्ग या कोई वयस्क इसको ले रहा है तो आप 1 से 1.5 चम्मच और 2 चम्मच भी दिन में 2 बार ले सकते हैं। इसका इतना बेनिफिट होता है दोस्तों, मैं आपको इसकी मात्रा दिखा देती हूँ कि कितना लेना है। देखिए, अगर आप बच्चे को दे रहे हैं तो आप उसको इतना दीजिए, दिन में 2 बार आपको बस इतना ही देना है। और इसके अलावा अगर किसी बड़े को दे रहे हैं तो आप 2 चम्मच के करीब भी उनको दे सकते हैं। खांसी अगर बहुत ज़्यादा है तो दिन में 3 बार भी आप इसको ले सकते हैं, और आप इसका असर देखेंगे दोस्तों। बहुत ही इजीली बनने वाली दवाई है घर में खांसी की, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। बस आपको इसको सुबह को कुछ भी खाने से 1 घंटा पहले लेना है और शाम को भी कुछ भी खाने से 1 घंटा पहले या 1 घंटा बाद लें। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।